हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन पर। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहे और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो बात करते हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। कोरेक्स डीएक्स सिरप 100 ml में लिक्विड फॉर्म में आती है, जो कि फाइजर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, जो कि मल्टीनेशनल कंपनी है जो बहुत ही सारे एलोपैथिक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती है मार्केट में। कोरेक्स डीएक्स में क्लोरफेनामिन मेलेट 4 mg प्लस 50 mg प्लस डेक्सोमेथाफेन एंड हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg ऑब्लिक 5 mg होता है ड्रग। कोरेक्स डीएक्स सिर्फ एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी केंद्र की गतिविधि को कम करके काम करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, आंखों में पानी, छींक आना, गले में इंटरैक्शन से राहत देता है। कोरेक्स डीएक्स सिर्फ कोई डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन द्वारा लिखा गया प्रोडक्ट होता है, जिसे हम विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के बिना भी ले सकते हैं। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आप कितने रेस्पॉन्स पर निर्भर करती है, उसके द्वारा डॉक्टर डोज लिखता है। इसे खाने से पहले भी ले सकते हो और पहले भी ले सकते, बाद में भी ले सकते हैं। ये एक डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन द्वारा लिखा गया प्रोडक्ट होता है, जिसे हम विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के बिना भी ले सकते हैं। इसका नॉर्मल डोज 5 ml होता है, जो कि एक इस पर एक ढक्कन बना होता है कि आप उसको आप ले सकते हैं। कोरेक्स डीएक्स खांसी के लिए कफ सिरप बहुत ही बढ़िया है। ये डॉक्टर रेगुलर प्रिस्क्रिप्शन में लिखता है। कोरेक्स डीएक्स आपकी स्थिति में और पेट भी खराब कर सकती है ज़्यादा इसका डोज होने पर, इसलिए डॉक्टर की जानकारी के अनुसार ही इसका डोज ले। सामान्य साइड इफेक्ट है जैसे कि मिचली, पेट खराब होना, चकत्ते आना, चक्कर आना, अधिकांश अस्थायी होते हैं या आमतौर पर समय के साथ सही हो जाते हैं। अगर आप इनमें से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित है तो अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा से चक्कर और नींद भी आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि ये दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, जब तक ड्राइव ऐसा कोई काम न करे जिसके लिए मानसिक फोकस की ज़रूरत हो। कोरेक्स डीएक्स आपको हर मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल मिल जाएगी। कोरेक्स डीएक्स के बारे में कुछ भी डाउट हो तो हमारे कमेंट सेक्शन में बता दें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें। थैंक यू फॉर माय वॉचिंग वीडियो।